Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman. हाज़रीन, आज हम तमाम हजरात यहाँ जो जमा हुए हैं, इसने ब्रदर इमरान भाई निज़ामाबाद के और निज़ामाबाद के दूसरे साथी दोस्त अहबाब यहाँ मौजूद है और आपके सामने मैं नदीम खान बुरहानपुर एमपी से एक इस्लाही गुफ्तगु मुनाज़रे की तर्ज पर करने बैठे हैं और उनवान है रफुल दैन उनवान है। कैंडू आगे ले आओ। इंशाल्लाह उस पर हम गुफ्तगू करेंगे जो ये अहनाफ और अहले हदीस के बीच एक इख्तलाफी मसला है, तो इसका सही पहलू सही पस मंजर क्या है इस पर रोशनी डालेंगे ताकि अवामुन नास की इस्लाह। तो हम इस मुनाज़रे की कार्रवाई को अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम्द व सना के साथ शुरू करने जा रहे हैं कि इन्ना अल्हम्दुलिल्लाह, बेशक तमाम तारीफ अल्लाह वहदहू ला शरीक के लिए सदावार है। नहमदुहू, हम हमेशा उसकी हम्द अपने गुनाहों से तौबा करते हैं। ونعوذ بالله من شرور انفسنا اور اپنے نفس کی شرارتوں سے اللہ رب العالمین کی پناہ میں آتے ہیں، ومن سیئات اعمالنا اور اپنے اعمال کی برائیوں سے اللہ رب العالمین کی پناہ میں آتے ہیں۔ من یهدیه اللہ فلا مضل له اور اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جسے ہدایت دینا چاہے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ ومن یضلل فلا هادی له اور اس بات کا یقین رکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جسے اپنے ڈر سے چھٹکار دے اس کی کوئی رہبری نہیں کر سکتا۔ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له اور میں گواہی دیتا ہوں کہ معبود برحق صرف ایک اکیلا اللہ رب العالمین ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے خاص بندے اور آخری رسول ہے۔ اما بعد، فإن خیر الحدیث کتاب اللہ اور سب سے بہترین حدیث اللہ کی کتاب ہے۔ وخیر الحدیث حدیث محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور سب سے بہترین طریقہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ وشر الامور محدثاتها وكل محدثات بدعة اور سب سے بدترین طریقہ وہ ہے کہ دین میں اپنی طرف سے نکالا جائے، وہ بدعت ہے۔ وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة فی النار۔ اما بعد، حاضرین، بے شک تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے اور ہر کام ہم اس کی حمد و ثنا سے شروع کرتے ہیں اور اس کی حمد و ثنا پر ہی ختم کرتے ہیں۔ تو آج ہم اس لائیو مناظرے کا ابتدا سب سے پہلے عمران بھائی سے کچھ شرائط کے طور پر شروع کرنے جا رہے ہیں کہ عمران بھائی جب یہاں آ کے بیٹھے ہیں تو وہ اپنی حیثیت دکھائیں۔ میں ندیم خان آپ کے سامنے اہل حدیث کی حیثیت سے بیٹھا ہوں اور ہم اس پر وضاحت چاہیے عمران بھائی کی کہ عمران بھائی اپنی حیثیت یہاں بتائیں۔ اس مناظرے کے لیے میرے نوجوان چند نوجوان جیسا کہ آپ نے بھائی اور دیگر افراد جو پہلے جس کے بھائی آڈیو ریکارڈنگ میں شامل ہو گیا، میری آواز صحیح نہیں آئی، موبائل کو سائلنٹ کر دیا۔ ہمارے عامر بھائی اور دیگر افراد نے ہمارے پاس تشریف لائے تھے لائبریری، انہوں نے عرض کیا کہ بھائی عمران بھائی ایک ساتھی ہے ہمارے، ان سے بات کرنی ہے آپ کے رفاع کا۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی لائبریری پہ لا لیں، انہوں نے کہا کہ بھائی نہیں، اس وجہ سے وہ نہیں آ سکتے۔ ہم بولے کوئی بات نہیں ہے، ان شاء اللہ رفاع کی اور ناظر میں بات کریں گے۔ تو انہوں نے نوجوان بچے گزارش کری تھی ہم آئے کہ رفاع کی بات رفاع کی مناظر کریں، ان شاء اللہ ہم بات کریں۔ جیسا کہ ندیم بھائی سے ہماری بات چیت ہوتے رہتی ہے، لیکن ابھی جو بات ہو رہی ہے کہ اس حیثیت تو ان شاء اللہ اس حیثیت بھی بتائی جائیں گے۔ میں اہل سنت الجماعت علماء دیوبند کی طرف سے میں بات کروں گا اور ان شاء اللہ دعویٰ جواب دعویٰ طے ہوں گا، پہلے لکھا جائے گا وعدہ کا چھوٹا ایک دو لائن کا یا ایک لائن کا، اپنا دعویٰ جواب دعویٰ طے ہونے کے بعد اس دعوے کے مطابق ہی دلیل چلے اور دوسری بات وغیرہ نہیں چلے۔
और ना ही दूसरा कोई अनुमान होगा, क्योंकि हमारे आमिर भाई ने और जितने बच्चे आए थे हमारे पास तो उन्होंने ये साफ साफ बात कही थी कि सिर्फ एक ही अनुमान रहता रफाइल है, दूसरी कोई बात नहीं चली, ना ही दूसरा कोई टॉपिक चलेगा, सिर्फ रफाइल पर ही बात होगी। हाजिर, आपने देखा ये थे हमारे ब्रदर इमरान भाई निजामाबाद से, और इनसे मुतालबा किया गया था कि सबसे पहले हैसियत बताएं, क्योंकि जब तक हैसियत का तायुन ना होगा आदमी का दावा उसका केस कमजोर हो जाता है। ये दुकान किसकी है? वो आदमी बोलेगा मेरी है, उसकी हैसियत है, वो मालिक है। और अगर वो मालिक नहीं है, बोले मैं पड़ोसी हूं, तो उसका चलेगा यहाँ? तो भाई से हैसियत पूछी गई थी तो भाई ने हैसियत नहीं बताया थी, इन्होंने बताया मैं अहले सुन्नत वल जमात देवबंद, ये हैसियत नहीं है, ये इनकी हैसियत नहीं है, ये उलमाए देवबंद की हो सकती है लेकिन उनकी भी नहीं है, लेकिन इनकी तो हैसियत नहीं है। हमने कहा हमारी हैसियत अहले हदीस है, हदीस वाले हैं, ये हैसियत है, हम जब पेश करेंगे हदीस पेश करेंगे। अब ये भाई क्या है ये इन्होंने अभी तक नहीं बताया, तो जब तक हैसियत तायुन नहीं होगी बात आगे करने में कोई फायदा नहीं। जैसे मैं मिसाल के तौर पर बता दूं कि ये सारी जिंदगी जिस चीज की दावत देते हैं वो है मुकल्लिद और गैर मुकल्लिद, भाई तुम गैर मुकल्लिद हो हम मुकल्लिद हैं, लेकिन आज जब मुनाजरा करने बैठे तो ये दोनों चीजें भूल गए कि तुम गैर मुकल्लिद हो हम मुकल्लिद हैं, बल्कि बोलते हम भी अहले सुन्नत है, तो हमारे वाले हुए। अभी जब हमारे वाले हुए तो इससे क्या मुनाजरा, मुनाजरा तो मुखालिफ से किया जाता ना, मुसलमान मुसलमान से अल्लाह तो मुनाजरा करेगा, अल्लाह है हाँ है, अल्लाह है हाँ है, वो तो काफी बोलते अल्लाह नहीं है, अल्लाह को नहीं मानता तब मुनाजरा होता है। तो हैसियत का फर्क होना, ये मुकल्लिद है, इनकी हैसियत असल में है मुकल्लिद, लेकिन भाई यहां नहीं कह रहे हैं। अब ये क्यों नहीं कह रहे हैं, हम चाहेंगे कि थोड़ा इस पर रोशनी डालें कि इसकी क्या वजूहत है कि आप सारी जिंदगी मुकल्लिद बनकर रहते हो, सीधा ठोक कर बोलते हो, लेकिन आज मुनाजरे में क्या वजह है कि आप अपने आप को मुकल्लिद नहीं लिख रहे हो, नहीं बोल रहे हो, अहले सुन्नत बोल रहे हो। अहले सुन्नत बोलना मतलब अहले हदीस, सुन्नत और हदीस लाजिम और मंजूम है, जहां सुन्नत का तस्कर आता है वहां हदीस मुराद होती है, जहां हदीस का तस्कर आता है सुन्नत मुराद होती है। तो मैं चाहूंगा कि आपने अपनी हैसियत मुकल्लिद की और यहां नहीं लिखा रहे हैं। देखिए पूरी बात, मैं एक सदर मुनाजरे को तय करना चाहता हूँ, वो डिसाइड कर सके, बोल सके कि भाई मैं अपनी हैसियत बताया नहीं बताया, ठीक है, और मैं जो है हमारी तरफ से हमारे आमिर भाई को ही मैं या हमारे खाना अवैध भाई को दोनों में से किसी एक साथी सामने आए और वो मेरी तरफ से रहेंगे सदर मुनाजिर के मैं बोला या नहीं बोला, और ये वो लोग होंगे जो किसी जमात से हमको जो है अल्लाह को हाजिर और नाजिर जानेंगे, अल्लाह को गवाह बनाकर हमको जो है बोलना है, किसी जमात से हम रिलेटेड नहीं रखनी चाहिए थोड़ी देर के लिए, हम कुरान हदीस हमारे लिए दलील है, ठीक है। तो मैंने ये कहा कि हमारी हैसियत अहले सुन्नत वल जमात और उलमा देवबंद से हमारी है, और रही बात मुखल्लिद इज्तिहाद, मुखल्लिद किसको कहते हैं, या मुखल्लिद है या गैर मुखल्लिद है, और मुस्तहिद है इज्तिहाद कर देंगे, उलमा ही तख्लीक का उलमा है। अगर आप इस पर बात करना चाहें तो और इसी हम मुकर करेंगे, इसमें हम ये बताएंगे कि हम मुखल्लिद भी है, अहले सुन्नत वल जमात भी है, उलमा देवबंद भी है, हम उसको पूरा डिटेल बताएंगे आपको, लेकिन उसको समझाने के लिए कम से कम और 2 घंटे होगा। मुखल्लिद अहले सुन्नत वाला भी होते हैं, ठीक है, जैसा कि बड़े बड़े मोहदी सिंह भी मुखल्लिद थे, और आपने एक बात कही नजीब भाई ने, मुनाजरा खाली काफिरों से होता नहीं, बल्कि बड़े बड़े मोहदी सिंह में मुनाजरा हुआ, शाफई लोग मुनाजरे करे और वो भी सामने अहले इल्म बैठे हुए थे, बहुत सारे उलमा के बड़े बड़े मुनाजरे हुए, तो इसका यह मतलब नहीं होता कि सिर्फ काफिरों से मुनाजरा होता, बल्कि अहले इल्म से अपनी तस्दीक के लिए मुनाजरे होते, ना कि काफिर मुनाजरे, तो मुनाजरों की कई शक्लें होती हैं, कुफर और ईमान के भी मुनाजरे होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम जो मुनाजरा कर रहे हैं एक तो इस्लाम कर रहे हैं और ये कोई मसला है कि अफजल, हम ये कहते हैं कि भाई नबी अलैहिस्सलाम की आपके पास हदीसें नहीं, मतलब हम जो मुनाजरा कर रहे हैं कोई कुफर का शिर्क का मुनाजरा नहीं चल रहा है, यहाँ जो मुनाजरा चल रहा है नमाज के मसाइल पर हमारी बात हो गई। अगर आप उसको अगर दूसरे उन्मान से आप अगर लेके चाहिए मुखल्लिद या गैर मुखल्लिद का उन्मान ले देंगे आप, तो ये तकलीफ टॉपिक रहेंगे, तो हम समझेंगे मुखल्लिद किसको कहते हैं, मुहद्दिस किसको कहते हैं, अहले हदीस कौन थे,
अगर मैं सवाल करूंगा अहले हदीस कौन थे, आप अहले हदीस से भी मैं सवाल करूंगा इस जमाने में जिनको हदीसा नहीं आती उनको क्या अहले हदीस आ गया, जिनको अरबी पढ़ने नहीं आती क्या उनको अहले हदीस आ गया। तो हम वो अलग टॉपिक ही लिए ना, इसलिए हम ये कह रहे हैं आपको कि जिस टॉपिक पर आमिर भाई हमको लेकर आए रफा डेन के मौजूद पर, हम जल्द से जल्द हम अब इसी की बात है। मैं आपको निजामबाद से हम उलमा देवबंद से रिलेटेड हैं और सबको मालूम है और इसको बार बार शेयर करने की जरूरत भी है क्योंकि आप मैं आप अहले हदीस जमात से हैं, सारे लोगों को मालूम है जितने लोग बैठे हैं और आपको जो भी रिकॉर्डिंग हो रहा सबको मालूम नदीम भाई जमात है अहले हदीस से और सबको मालूम है इमरान भाई जो है जमात तबलीग से है देवबंद से है अहले सुन्नत जमात। अब इसको मजीद ये बातों को खींचते हुए वक्त अपना खराब करते हुए हम डायरेक्ट टॉपिक पर आए रफाइलिंग के मौजूद पर तो बेहतर होगा, दावा जवाब दावा तय करेंगे क्योंकि हम जल्द से जल्द तय करेंगे तो फिर टॉपिक बड़ा है उसी दलाइल है और टाइम काफ़ी होगा। इस वजह से मैं ये समझता हूँ कि दूसरे टॉपिक ना निकालते हुए जल्द से जल्द रफाइलिंग पर बात आए। हाजिर देखिए भाई ने इसमें बहुत सारी गलते मबस की है और एक तरह का इल्ज़ाम और बहतान मुझ पर लगा दिया है और सबसे बड़ा इल्ज़ाम बहतान और ये कहना चाहिए कि गुस्ताखी मोहदिसी की गलती है। सबसे पहले इन्होंने ये कहा कि नदीम भाई ने जो बात कही है इससे पहले दो या एक सदर मुनाजिर बनाया जाए कि मैंने हैसियत बताया कि नहीं, तो मैंने कभी इसका इनकार किया ही नहीं कि आपने हैसियत नहीं बताया, मैंने तो बताया कि आपने हैसियत बताई लेकिन अहले हदीस की बता दी अहले सुन्नत बोल के हैसियत किसकी बताया अहले सुन्नत बोल के अहले हदीस की आपके टन में आप बोली। मैंने इनसे ये पूछा हूं कि आपकी जो असल हैसियत है वो मुकल्लिद है वो आपने क्यों नहीं बताया, ये नहीं कहूं कि आपने हैसियत नहीं बताया, आपको तो हैसियत अहले सुन्नत बताया कि अहले हदीस खुद ही बन गए ये बताया हूं। और ये जो कहते हैं कि ये अगर मुकल्लिद में बोलूंगा तकलीद का मौजू हो जाएगा ये बहुत बड़ा धोखा है। असल में इनकी मिसाल उन लोगों की तरह है कि तारीख इस्लाम की उठा के देखेंगे आप तो गुमराह गिरोह की पांच किस्में बताई गई, कितनी पांच, एक वो जो अक्ल को वही पर तरजीह देते हैं, वही को नहीं लेते हदीस को नहीं लेते अक्ल को तरजीह देते हैं, दूसरे वो है जो राय कयास को हदीस पे तरजीह देते हैं, तीसरे वो है जो ज़ौक और हकीकत पसंदी को शरीयत पे तरजीह देते हैं, चौथे वो है जो सियासत को शरीयत पे तरजीह देते हैं और पांचवे वो है जो फासिद तावीलात के जरिए यहां तक दावा कर दिए कि हम अहले हदीस और फिका से ज्यादा समझ बूझ रखते। ये पांच गिरोह गुजरे हैं तारीख की हिस्ट्री में जो गुमराह है और ये भाई यहां पर उन्हीं में से तीन के अमल यहां नकल कर रहे हैं। अकली बातें भाई ये फुरू में कहते हैं कि फुरू में हम मुकल्लिद हैं, क्या बोलते हैं फुरू में मुकल्लिद है ना आप लोग, हनफी लोग फुरू में मुकल्लिद है ना, रफादैन दौर से आपने सीधे काल पाना तो तकलीद का टॉपिक किधर से आ गया, रफुल्लैन बात चलिए फुरू है ना तो मुकल्लिद होना तो यहां आना चाहिए टॉपिक। अब ये कहना कि मुहद्दिसीन मुकल्लिद थे नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह ये बहुत बड़ी गुस्ताखी है, ये शिया का जुमला है, किसका जुमला है तफसीर इब्ने कसीर ने इमाम इब्ने कसीर ने सूरतुल बकरा आयत नंबर 19-20 की तफसीर में ये कहा है बताया है कि काफिर की दो किस्में, कितनी दो किस्में, दूसरी किस्म क्या है मुकल्लिद। हम किसी को मुकल्लिद नहीं बोलते, हम किसी मुसलमान को मुकल्लिद नहीं बोलते, मुअज्जिन सहाबा इकराम तो बहुत दूर की बात, ये लोग खुद अपने आप को मुकल्लिद बोलते हैं, हम मुकल्लिद है हम मुकल्लिद है तब हम इसको बोलते हैं, तुमने तो अपना नाम ही मुकल्लिद रख लिया। तो बात यह है कि हैसियत तय करना चाहिए था कि जब आप मुकल्लिद हो फुरू में आप मुकल्लिद हो, रफुल्लैन जोर से आमीन सूरह फातिहा कदम से कदम मिलाना जितने इख्तलाफी मसाइल हमारे फुरू के हैं इसमें ये मुकल्लिद हैं, अपनी हैसियत मुकल्लिद दिखाते हैं, अपनी हैसियत है हनफी दिखाते हैं तो हनफी से मुराद इनके वहां मुकल्लिद होता है। हमारा उसूल ना ले ये क्या करेंगे इसमें चालाकी कि हर जगह अहले सुन्नत का अहले हदीस का उसूल लेंगे, हर जगह लेंगे यदि जो बोल रहे हैं अहले सुन्नत अहले हदीस का उसूल है और ये बोल रहे हैं यहां मुकल्लिद नहीं है ये अहले हदीस का उसूल है, हर जगह ये अहले हदीस का ही उसूल लेंगे और फिर बाद में बोलेंगे देखो मुकल्लिद मुनाजरा जीत गए। तो यहां कसम खाएं कि बाद में आज के बाद ये कभी अपने आप को मुकल्लिद नहीं बोलेंगे, हमेशा तारुफ लोगों से क्या कराएंगे
अहले सुन्नत, लेकिन शर्त यही है कि जब आप शुरू में मुकल्लिद हो तो आपको आखिर क्या वजह है। और यही नहीं, इनके बड़े से बड़े मुनाजिर को ले आओ, पूरी दुनिया का कोई भी मुनाजिर ले आओ, सुबह से लेकर रात, रात से लेकर सुबह तक बैठ जाओ, ये कभी अपनी हैसियत मुकल्लिद नहीं। सारी जिंदगी लोगों को धोखा धोखा देंगे कि हम मुकल्लिद हैं, मुकल्लिद हैं, मुकल्लिद हैं, लेकिन यहां जरूरत नहीं है, हिम्मत नहीं है लिखने की कि मैं मुकल्लिद लिख दूं। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई इसमें क्यों पढ़ रहे हो आप, डायरेक्ट टॉपिक पे चले आओ, तो चलती ट्रेन कोई पकड़ा था क्या, बैग लेके चलती ट्रेन पे चढ़ जाता है क्या, कहीं रिश्ता करने जाओगे शादी में, बोले क्या करना है, बोले काम करो, मंडप मंडप मत लगाओ, मंगनी मंगनी तय मत करो, लड़की लड़के को स्टेज पे बैठा, स्टेज पे बैठा दो, वही शादी तय कर लेंगे। तो शादी होगी क्या, नहीं होगी। तो कोई भी कायदे के कानून उसूल होते हैं, यहाँ पर जो आया गया है उसका एक कहने से तय फॉर्मूला था कि अचानक में भयानक हो गया, अचानक में भयानक हुआ नहीं, अचानक में भयानक होता है तो डायरेक्ट टॉपिक पे चले जाओ। ये भाई की चालाकी है और शायद आगे आपको समझ में आएगा कि अपनी हैसियत मुकल्लिद क्यों नहीं लिखवा रहे, क्योंकि अगर ये हैसियत अपनी मुकल्लिद लिखा देंगे तो ये जितनी किताबें लाए हैं ना, ये जितनी किताबें लाए ये एक से भी दलील नहीं दे पाएंगे, ये जानते हैं। और ये क्या समझ रहे कि आप अवाम इस चालाकी को नहीं समझेंगे, लेकिन अहले हदीस वो हर जमात है कि जो लोगों की इस्लाह के लिए ही पैदा की गई है, कहीं पर भी थोड़ी सी मिलावट कोई करेगा तो वो हर जमात उसको निकाल के अलग बता देती है कि भाई ये हक है और ये बात है। तो हम ये पूछ रहे हैं कि भाई आप शुरू में मुकल्लिद हो या नहीं, इतना बोलो, अपनी हैसियत यहां लिखो, बात आगे शुरू। हमने हैसियत हमारी लिख दी अहले हदीस हदीस वाले, आप मुकल्लिद हो लिख दो, इतना तबसरा करने की जरूरत नहीं है कि इससे ये मुराद होते हैं, उससे वो मुराद होते हैं, इससे कोई तबसरा करने की जरूरत नहीं है ना। तो मैं इमरान भाई से कहना चाहूंगा कि अगर आप शुरू में मुकल्लिद हैं तो लिख दें, नहीं है तो नहीं लिखे। आपके शेर ने 6 मिनट बोले तो आपका भी वक्त 6 मिनट ही थे, इंशाल्लाह बराबर पर दस दिया जाएगा। हाँ 6 मिनट बहुत बढ़िया, 6 मिनट बढ़िया, अगर 3 मिनट में भी खत्म कर दे तो तो वो शिया है। आप नोट करे होंगे, आप लोग नोट करे होंगे, अगर किसी को मुकल्लिद कहेंगे तो वो शिया के ही लोग मुकल्लिद होकर जुमले निकालते हैं। राम भाई आप थोड़ा सा सीधा, तो आप बताए रिकॉर्ड हो रहा है, उसमें उन्होंने वाजे कहा कि मुकल्लिद सिर्फ शिया लोग ही कहते हैं, जबकि शेखुल इस्लाम शेख इब्ने तैमिया कहते हैं दीन का दाई दो हाथ से खाली नहीं, या तो मुस्तहिद होगा या तो मुस्तहिद का मुकल्लिद। तो ये पता चला कि उन्होंने शेखुल इस्लाम को शिया कह दिया। और इमाम अहमद इब्ने हंबल इमाम बुखारी के उस्ताद सही बुखारी ने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जिसे हदीस लाए हैं बुखारी शरीफ में, वो अहमद इब्ने हंबल कहते हैं जो तकलीद नहीं मानता ऐसा शख्स फासिक है। और अल्लामा इब्ने क़य्यूम रहमतुल्लाह अलैह इमाम बुखारी को मुकल्लिद लिखते हैं, तो पता चला इब्ने नज़दीक तो इमाम इब्ने क़य्यूम भी शिया थे, शेख इब्ने तैमिया शिया थे। तो बात तो वादे हो गई, उन्होंने कहा कि मुकल्लिद वही बोलता है जो शिया है, ठीक है। अब वादे हो गई, अब कौन शिया है बाहर, मुझे वो तकलीफ होती है कि भाई ये बोलते हैं कि भाई हमारी हुकूमत इतनी हैसियत नहीं बताते। और मेरे साथ मैं ये बोलना चाहता हूँ, जो आप अहले हदीस जो आप नदीम भाई अहले हदीस होंगे, जबकि उस शहर के हमारे इमरान सल्फी साहब से मेरी बात हुई थी, उन्होंने उनके उन्मान से उन्होंने इमाम अली को गुमराह कहा था, इन्होंने इस कायन में पेश किए थे, इन्होंने कहते हैं इमरान सल्फी साहब भाई मनहज सलम का हम एहतमाम करते हैं, अहम अरबा की कदर करते, और ये जो कहता है वो अपनी तरफ से कहता है, उससे कोई हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं, ठीक है ना। तमीर भाई भी गवाह है उस वॉइस की, हमारे पास रिकॉर्डिंग भी है, इसमें इमरान सल्फी साहब ने साफ कह दिया कि भाई जो अपने आप को आजकल क्या होगा, हर कोई अहले हदीस बन जाता है, अहले हदीस को बदनाम कर दे रहे हैं, और एक्चुअली रहते क्या छुपे उसको शिया लोग देते अल्फाज। तो मैं ये कहना चाहता हूँ भाई, आप जब अपने आप को अहले हदीस, मैं तो समझता हूँ आप, आपके कुछ जमात के आलिम आपको अहले हदीस से बड़ी कर दिए, वो कहते हैं कि भाई अहले हदीस का मौकूफ ही नहीं है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर हम इसमें पढ़ेंगे हजारों बातें हैं, अगर हम अब बोलेंगे किसी को हम तंग जाए, हम बैठने का मकसद यहाँ पर ये है, हमें कोई भी गवाह है,
हम बैठने का मकसद यह नहीं है कि भाई हम किसी को अहले हदीस को शिया करें या शिया को अहले हदीस हम अपने आप को उकल दें, या हम बहस करने के लिए नहीं बैठे हैं। हम पहले ही बोले आमिर भाई को कि भाई देखो हमको तकरीर और ये मौजूदों पे जो सब्जेक्ट से हटकर टाइम वेस्ट होता, जिससे ऑलरेडी हमारी पहली बातें हो चुकी है उस पर हम बात करेंगे तो लंबी तफसीलात होंगी। अब हम और आपको तंजिया जुमले बोल सकते हैं, यहाँ पर आपने जो बातें कही उस पर हम और हजार जुमले बोल सकते हैं, मगर होता क्या फिर आप जो अब हमारे सवाल पर फिर आप जवाब देंगे फिर हम जवाब, तो वो टॉपिक पर बात ही नहीं हुई यार। हजारों टॉपिक हैं मुखलिफ के अंदर होते हैं हजारों टॉपिक हैं, पर मैं इसलिए आपको बेसिक मकसद बता दिया कि यहाँ तक कि हाफिज ने अजरस कलानी भी फरमाते कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह शाफई मजहब सॉरी हम्बली मजहब थे। तो ये सारी बातें हैं शेख, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आमिर भाई पहले तो एक सदर मुनादी दिखा आ जाए और ये और कोई बोला नहीं बोला अपनी हिस्से सुनाए नहीं सुनाए वो सदर मुनादी डिसाइड करेगा, ठीक है। आपको फिर सवाल पे सवाल करने की इजाजत नहीं हुई, ठीक है। अगर एग्जाम्पल मैं आपने कुछ सवाल किया मैं उसका जवाब दिया फिर आप बोल रहे कि इमरान ने जवाब नहीं दिए, तो मैं सीधा सदर मुनादी से पूछूंगा भाई मैं जवाब दिया नहीं दिया, उन्होंने बोलेंगे नहीं दिया तो ठीक है, अगर दिया तो भी ठीक है। तो हम एक बंदे को जिसको हम जहन अच्छा है उसका कोई तासुब भी नहीं है, उन्हें अहले हदीस का भी तासुब ना रखे ना हमारे से कोई तासुब रखे, वो अल्लाह को गवाह बनाए। मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि बीच में एक शख्स आए ये फरमाए कि भाई हाँ इमरान भाई ने ये बात नहीं की या की, तो मैं उनसे पूछूंगा ना भाई। तो मैं क्या कहना चाहता हूँ कि अगर आप बोलते जाएंगे मैं बोलते जाऊंगा तो बात लंबी चलेगी, ना आप मानेंगे ना हम मानेंगे, हम क्या कहेंगे अगर आप बोल रहे कि इमरान भाई ने अपना हैसियत नहीं बताई थोड़ी देर के लिए, मानो एक बात को आप इमरान भाई ने हैसियत नहीं बताई अपनी, तो आप यही स्टार्ट हो जाएंगे। मैं बोलूंगा कि भाई आप ये बताए सदर मुनाजिर आपने क्या मैं अपनी हैसियत नहीं बताया, अगर इन लोग बोले नहीं बताया तो ठीक है मैं फिर से एक्सप्लेन करूंगा, नहीं हम लोग बोले बता दिए तो फिर सामने वाला भी खामोश होना चाहिए, ठीक है ना सर। तो इस हैसियत से हमारे हमारे भाई आप ही को बना रहे हैं क्योंकि आप लोग में अच्छे भी लोग है अल्हम्दुलिल्लाह तासुब नहीं रखने वाले भी लोग है, और मुझे ये यकीन है पूरा कि आप लोग में खुद कम लोग ऐसे रहते हैं जो तासुब रखते हैं, लेकिन मैं तो आप लोग कुरान को मानने वाले लोग हैं ऐसा आपने बोले नहीं बोले वो तो अभी यहाँ पर चलती हुई ट्रेन पे चढ़ जाएंगे मन धड़क अपने दिमाग की जो है दलील बेचने हो रिकॉर्डिंग तो 2 घंटे की भी चलती 3 दिन की भी चलती पूरे साल की भी चलती। देखिए मैं ऑलरेडी बुरहान भाई को और हमारे खत्म हो गया जी पता चुका चाहिए, ठीक है रफा डेन होता है। हाजरीन फिर वही बात आई जहाँ से शुरू थी, गोल गोल घूमती है बात गोल गोल घूम रही। बहुत आसान सा मसला है कि हम यहाँ बैठे हैं हमें अपनी हैसियत दिखा देना है एक जुमले में, हमें अपनी हैसियत दिखाना है एक जुमले में, हमें अपनी हैसियत दिखाना है एक जुमले में, हम मुकल्लिद है या नहीं, हम गैर मुकल्लिद है या नहीं, जैसा ये लोग मानते हैं गुरु में ये मुकल्लिद है या नहीं, मैंने इनसे सवाल पूछा तो इन्होंने इसका कोई जवाब नहीं दिया कि ये फुरू में मुकल्लिद है या नहीं। अब इन्होंने इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह का कॉल पेश कर दिया कि इमाम इब्ने तैमिया मुज्तहिद का मानने वाला मुकल्लिद होता है, तो इमाम इब्ने तैमिया की बात इनको समझ में नहीं आई जो बोल रहे हैं कि इमाम इब्ने तैमिया ने कुल हैसियत तय कर दी कि वो मुकल्लिद है, इमाम इब्ने तैमिया की बात इनको समझ में नहीं। मैं मुख्तसर सी बात ज्यादा लंबी नहीं करते हुए आसान सा बताऊंगा कि हैसियत तय नहीं होगी तो कोई मसला कोर्ट में भी सॉल्व नहीं होगा। आप कोर्ट में केस लेकर चले जाओ, कोई भी जज पूछेगा ये शख्स कौन है, तो बोलेगा मैं इसका बेटा हूं, तो केस लेगा, बोले मैं इसका पड़ोसी हूं, तो बोले चल भाग
हैसियत सबसे इम्पोर्टेंट चीज होती है, और हैसियत तय नहीं हो और उसके बाद आदमी बात करे तो सर फोड़ा फोड़ी के सिवा कुछ नहीं होता। एक आदमी उधर से उठ के चलाया उसको काय को कुछ बोला, एक आदमी उधर से उठ के चलाया उसको काय को कुछ बोला। इन्होंने एक बात बोली कि हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह ने इमाम बुखारी को हम्बली कहा, तो हमारा क्या इख्तलाफ है? उससे मुकल्लिद नहीं होता, जो इससे मुकल्लिद समझता है ना वो इल्म से टोरा है। इससे होता है कोई किसी इमाम को किसी मुहद्दिस को शाफई कह दे, हम्बली कह दे, हनफी कह दे, मालिकी कह दे, तो इससे मुराद होती है कि वो इस मसले में उनके मुताबे हो गए। जैसा फतवा इमाम अबू हनीफा ने दिया वैसा इन्होंने दिया, जैसा इमाम शाफई ने दिया वैसा इन्होंने दिया, जैसा इमाम मालिक ने दिया वैसा इन्होंने दिया, जैसा इमाम हम्बल ने दिया वैसा इन्होंने दिया। इसका मतलब मुताबे होता है, मुकल्लिद होना नहीं होता। ये गलत तावील, गलत तफसीर, गलत वजाहत कर दिए। मिसाल के तौर पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत देखिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक कुछ नहीं कहते थे जब तक वही नाजिल नहीं होती, और उससे पहले आप क्या करते थे? उससे पहले आप अहले किताब की मुताबियत करते थे, अहले किताब की क्या करते थे? मुताबियत करते थे। अब कोई यहां बोलेगा कि अल्लाह के नबी ने अहले किताब की मुताबियत की तो नाउज़ु बिल्लाह अल्लाह के नबी मुकल्लिद हो गए। तो इमाम शाफई की मुताबियत अगर इमाम बुखारी ने की, इमाम बुखारी ने अगर इमाम हम्बल की मुताबियत की, तो उससे मुकल्लिद होना मुराद नहीं लेता। ये इन्होंने अपने घर की बड़ा तफसीर पेश कर दी। और एक उसूल याद रखें कि किसी के कौल की तफसीर अपनी अकल से करना ये गुमराही है, किसी के भी कौल की तफसीर अपनी अकल से करना ये गुमराही है। किसी को हम्बली, शाफई, मालिकी और अपना हनफी, अहले हदीस अगर कहते हैं, मुहद्दिसीन अगर कहते हैं, उलमा अगर कहते हैं, तो उससे मुराद हमारी कभी मुकल्लिद नहीं होता। उससे मुराद होता है कि ये इमाम ने ये मसले में इस इमाम के मुताबिक कर ली, दोनों के फतवे एक हो गए, मुकल्लिद नहीं होता। मुहद्दिस तो इमाम बुखारी तो मुज्तहिद आजम है, सिर्फ मुज्तहिद नहीं है इमाम बुखारी। शरह बुखारी पढ़ो, दाऊद रहमतुल्लाह की इमाम बुखारी के सवाने हयात में उन्होंने लिखा है कि इमाम बुखारी मुज्तहिद आजम है। अब मुज्तहिद आजम कभी किसी मुकल्लिद तकलीफ करता है? इंडिया खुद है कि मुज्तहिद मुकल्लिद नहीं होता। बात आसान है भाई, आपकी हैसियत फुरू में मुकल्लिद की है या नहीं, आप हाँ या नहीं बोलती, तो इतनी सारी बातें करने की जरूरत नहीं है। हमने बोल दिए, हम कोई भी मसले में चाहे अकीदा हो चाहे कुछ भी, हम अहले हदीस है, आप अपना बोल दो फुरू में आप मुकल्लिद हो या नहीं, बात खत्म करें, शुरू करें आगे। मुकल्लिद लिखिए, चलो माशाल्लाह अब आगे बढ़ते हैं। लाइए हमारे हाथ में दीजिए। इन्होंने भाई अपनी हैसियत लिख दी है कि ये और रिकॉर्डिंग में आ गई ना, जब लिख दे तो कोई फायदा नहीं। इन्होंने अपनी हैसियत मुकल्लिद लिख दी है, पहले बार पढ़ लीजिए वो। इमरान अहले सुन्नत वल जमात मुकल्लिद देवबंद। देखिए बात कभी नहीं आ रही, छह मिनट बात है। एक चीज और थी जी, ये मुहम है। हाँ वही मैं बोला था, मैं जी मुनाजिर में हूँ। आप अगर बोलना है तो मेरे कान में आगे बोल सकते हैं, वहां से बैठ के कोई नहीं बोलेगा, उनके जो हेल्पर है वो भी उनके कान में आके बोलेंगे कि भाई आप भी मेरे कान में आके बोल, लेकिन वहां से कोई बोल के उसूल कायदे ना तोड़े, जाब्ते ना तोड़े, वरना उनका भी कोई साथी बोलेगा आप भी बोलोगे तो हम दोनों सूरत देखते बैठना जाएंगे, बोले आप दोनों मुनाजरा करो। कोई भी चीज आपको लगा चिट्ठी दे दो, ये चिट्ठियां बहुत सारी है, आपको ऐसा लगता है कि ये कुछ कमी कर रहा है मैं कुछ कमी कर रहा हूँ, तो आप चिट्ठी लिख के दे दो, हाँ बहुत सारी चिट्ठियां सबको दे दीजिए। तो इसमें इन्होंने भाई ने अल्हम्दुलिल्लाह इतना जरूरत हिम्मत तो की है कि अपने आपको मुकल्लिद लिखा है, लेकिन ये मुबहम है। क्या है ये मुबहम? मुबहम किसको बोलते हैं? ये इसमें एहतमाल होता है दो बातों का। अब मुकल्लिद है तो किसके हैं भाई साहब? इधर मुकल्लिद है भाई, सुन लो बात, नहीं तो मैं आदमी सुने नहीं।
इधर लिखा है कि इमरान अहले सुन्नत वल जमात मुकल्लिद देवबंद, मुकल्लिद लिखा अल्हम्दुलिल्लाह इतनी हिम्मत जरूरत कर ली, लेकिन यहाँ भी एक चीज या लाइन भी बोलना चाहिए चालाकी, दोनों में से कुछ भी एक हो सकता है कि मुकल्लिद है मगर किसके है, नहीं फिर मेरी बात हो रही है तो आप देखना ना बात में, मुकल्लिद है किसके है, सारी दुनिया जानती है इमाम होनी वगैरह मुकल्लिद है, तो यहाँ क्यों नहीं लिखा अहले सुन्नत वल जमात देवबंद लिखने की क्या जरूरत है, अपना मसला चेंज कर लिए क्या, 14 साल से बोलते हैं कि इमाम हनीफा के मुकल्लिद हैं, आज अहले सुन्नत के मुकल्लिद बन जा रहे हैं, यानी अहले सुन्नत कौन, तमाम मुहद्दिसीन आ गए ना अहले सुन्नत में, और देवबंद कौन, आज के दौर के उलमा 100-150 साल पहले के, इमाम हनीफा को तो बीच में नाम ही हटा दिए बेचारों ने, तो भाई ये क्यों नहीं लिखा कि हम इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद हैं, तो ये लिख दे बात आगे शुरू, हमारी चिट्ठी आपको देंगे, आपकी चिट्ठी हम रहे इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद, हनफी भी मुतलक हो जाता है, बहुत सारे उलमा है, हजारों उलमा है, देखिए इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद लिख दिया भाई, देखिए पहली बात तो हजरत ने कहा कि भाई अगर कोई बंदा हनफी बोलता या शाफई बोलता या हम्बली बोलता तो उसको मुकल्लिद नहीं कहा, इन्होंने ये कहा कि हनफी हो या शाफई हो या हम्बली हो अगर कोई मुहद्दिसीन को कोई लिखता है तो वो मुकल्लिद नहीं होता, उसको बोलता है ठीक है, उसके वो मुनावत कर लिया उसको जो है ये नहीं करते, जबकि शेखुल इस्लाम ने तहिया ये फरमाते हैं कि ढाई दो हाथ से खाली नहीं, या तो वो मुस्तहिन होगा या तो मुस्तहिन के पैरोकार को मुखलिद कहा गया, ठीक है, मुखलिद को कहा गया जो सलफ को फॉलो करता है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, भाई ने कहा कि मैं अपनी तरफ से तफसीर कर रहा तो गलत, लेकिन ये शेखुल इस्लाम इब्ने तहिया रहमतुल्लाह अलैह के सलफ को फॉलो करने वाले को क्या बोलते हैं, मुखलिद, और आपने पहले शेखुल इस्लाम को शिया साबित कर दिया क्योंकि आपने कहा कि भाई कोई बंदा मुखलिद पैदा है तो शिया कहते हैं, जोर से बोलो करो वक्त खत्म हो गया ताकि उनको पता चले, एक बात ये है कि देखिए अब एक एक बात पर अगर मैं बात करूं जैसा कि भाई ने कहा कि भाई मुखलिद ठीक है, अब मैं आपको गैर मुखलिद के बारे में आप कहो अहले हदीस को कहते हैं आप अहले हदीस के हिस्से से बात कर रहे हैं तो आप किसने अहले हदीस कहा या अहले हदीस किसने जन्म दिया अहले हदीस का पूरा अगर मैं भाई आप बोल रहे ना भाई हैसियत नहीं मालूम हुई तो कैसा बात करेंगे, मैं अगर आपको अपनी हैसियत पूछा ठीक है तो मैं बता रहा हूँ ना आप जवाब ही नहीं दे सकते, आप अपने आप को अगर हैसियत पूछ रहे हैं आप अपने आप को, जैसा कि मैं आपको बालों तक कह रहा हूँ कि हम टॉपिक पर आए, टॉपिक है इस टॉपिक के लिए हम बैठे हुए हैं, अगर आपको हमारा यहाँ पर जो बात है और याद रखे और भैया कह रहे थे मुखल्लिद जो है अहले सुन्नतुल जमात के मुखल्लिद है क्या, बिल्कुल इमाम हनीफा अहले सुन्नतुल जमात के थे, अगर हम उनके मुखल्लिद है तो सीधी सीधी बात है कि अब मुखल्लिद है तो हम जो है अहले सुन्नतुल जमात के मुखल्लिद हैं, इमाम हनीफा के मुखल्लिद हैं, तो इमाम हनीफा शाफई मालिकी हम्बली ये चार अहमा अहम अरबा जिसको कहा जाता वो अहले सुन्नतुल जमात के इमाम, जैसा कि सुफियान इब्ने उयना फरमाते हैं कॉल पर कि हमको अबू हनीफा ने अहले हदीस बनाया, तो हम आपको ये बात बता दें मुखल्लिद भी अहले हदीस होता है, मुखल्लिद भी अहले हदीस होता है, तो बात साबित होती है कि सुफियान इब्ने उयना अहले हदीस थे, तो जब अहले हदीस थे तो उन्होंने अबू हनीफा को फॉलो किया, समझ में आई बात कि अबू हनीफा की तालीमात पर जो अमल करता वो मुखल्लिद होता, सॉरी अहले हदीस भी होता, तो अहले हदीस कोई अलग ग्रोह नहीं है, मुहद्दिसीन की जमात है, और जो है बाबा मुहद्दिसीना अब मेरे पास स्टाइन वगैरह इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगे कि कई मुहद्दिसीनों को मुखल्लिद हैं, आप ये बोलना चाह रहे हैं कि नहीं मुखल्लिद ही बोलना आपकी तावील है आपकी तफसीर है, मैं आपकी बात नहीं करूँगा, मैं वो मुहद्दिसीन के नाम लगाऊंगा आपको जो मुहद्दिसीन को मुहद्दिसीन मुखल्लिद लिखा, क्या आप उसको शिया कहोगे, अगर शिया कहोगे तो आप रिकॉर्डिंग हो रही है मैं इंशाल्लाह सारी डिटेल कौन से साबित में करूंगा मुहद्दिसीन के कौन से करूंगा, और आप एक बात एक और बता दें कि मुखल्लिद लफ्ज शिया होता है या मुखल्लिद बोलने वाला शिया होता है,
तो मैं आखिरी बात अभी बताना चाहता हूँ कि हमारी तरफ से कौन है आप हैं, तो मैं ये बोलना चाहता हूँ कि भाई जल्द से जल्द, अब तो मैं पूरा लिख दिया भाई जो बोले अहले सुन्नत वल जमात है कि देवबंदी तो मुखलिद हूँ, तो ठीक है टोटल आ गया, और कुछ होना है तो वो भी लिख डाले, लेकिन बात जल्द से जल्द शुरू किया जाए, रफेडन के मौजू पर आया जाए, आप अपना दावा पेश करें और हम अपना जवाब दावा पेश करेंगे। अब इसके अंदर आप मुझसे बताओ वो आगे चल काफी चलेंगे, पहले मौजू पर आओ, और हम जो है मुखलिद जो होता है इमाम का कौल उसके लिए काफी होता है, लेकिन किस मसले में वो भी समझो, अफजल गैर अफजल के मसले में राजे मासूद के मसले में हम लोग जो है मुखलिद होते हैं, वही मसले जो गैर मखसूसा मसला होता है उसमें हम मुखलिद नहीं होते। हाजरीन इमरान भाई को अल्लाह जज़ाए खैर दे, अल्लाह इनको हिदायत दे, इनकी आने वाली नस्लों को हिदायत दे, इन्होंने इस गुफ्तगू में बड़ी प्यारी और अच्छी बात कही, और जो हक बात है, जो हक बात है कि मालिकी शाफई हम्बली हनफी इनके मानने वाले अहले हदीस होते, लेकिन इन्होंने मालिकी शाफई हम्बली के साथ सलमल हनफियों को कर दिया, जबकि ऐसा नहीं है। हनफी का जो मसला है वो अलग है, दुनिया तो तालिबीन में मुख्तसर बोल के मैं आऊंगा इसी टॉपिक पे, ज्यादा लंबी नहीं, तो इतनी गलतियां की है ना, इतनी सारी गलतियां की इन्होंने इसमें, ये बात नहीं शुरू वो करें, इतनी सारी गलतियां मैं क्या बोल रहा हूँ भाई, आप शुरू करें, अब बात हो रही है, तो टॉपिक पे खत्म जो है और इनसे नहीं होगी, बात मेरे पे खत्म होगी, फर्स्ट राउंड इनका हुआ सेकंड राउंड मेरा हुआ तो बात मेरे पे खत्म होगी, अगर नया टॉपिक निकालना है आपको नहीं फिर वही राउंड आप होना है तो फिर मेरा राउंड भी खत्म होगी बात, तो क्या आप फिर और वो बात चलाना चाह रहे हैं तो चलाइए, लेकिन फिर मेरा राउंड आखिर रहेगा फिर बातें होंगी, अब इन्होंने जो बोलेंगे फिर पांच मिनट, फिर उन्होंने बोलेंगे फिर पांच मिनट, मैं बार बार आपको भी कह रहा हूँ आप दोनों को भी कह रहा हूँ कि बात जल्द से जल्द, अगर फिर हनफी फिर और उसपे आएंगी बात मुखलिद गैर मुखलिद हनफी शाफई और आएंगी तो फिर और बात चलेगी, अगर आप चलाना चाह रहे हैं वेलकम, लेकिन मैं आपको बता बड़ा कीमती वक्त है, मैं आमिर भाई को भी बोला आपको भी बोला कि जल्द से जल्द टॉपिक पर आए, अब आपकी मर्जी, अगर राउंड अप चलाना चाह रहे हैं चलाइए, मैं इसका जवाब भी अल्हम्दुलिल्लाह दे सकता हूँ, चले जैसे कि आई ने अब मेरा ठीक है, मैं सदर मुनाजिर तौर पर मैं बोल रहा हूँ कि आपका सिर्फ दो मिनट होता है, दो मिनट के अंदर जवाब दीजिए आप। देखिए इन्होंने जो अपनी हैसियत लिखी है इसमें धोखा है, फिर धोखा है, इसमें तीन चार हैसियतें लिखी है इन्होंने, अहले सुन्नत देवबंद और इमाम हनीफा, वो तो बहुत इसरार करने के बाद, सीधी सीधी बात है कि इमाम हनीफा के मुकल्लिद हैं, किसी मुहद्दिस किसी दूसरे इमाम के मुकल्लिद नहीं है, ना इमाम शाफई के मुकल्लिद, ना इमाम हम्बल के मुकल्लिद, ना इमाम मालिक के मुकल्लिद, ना इमाम बुखारी के मुकल्लिद, किसी के मुकल्लिद नहीं, तो ये अहले सुन्नत लिखना ही होगा। इन्होंने जो बात कही है कि उलमा इकराम जो कहते हैं कि मुकल्लिद किसको कहते हैं या मुकल्लिद कौन होता है, तो इन्होंने बहुत ज्यादा इसमें गलती की है, बहुत ज्यादा अपनी तरफ से बातें कही है, उलमा इकराम कहीं भी तकलीद और मुकल्लिद का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो सिर्फ लुगवी माना होता है, ये इस्तिलाह में मुकल्लिद है, कायदे मुकल्लिद है इस्तिलाह में, हमारे उलमा अहले सुन्नत के कहीं पर भी लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो लुगवी होता है, उसकी तफसील आगे बताऊंगा। इन्होंने कहा कि हनफी अहले हदीस होते हैं, कहीं नहीं, बुनियादुल तालिबीन में 72 फिरकों का जो जिक्र है गुमराह, उसमें अब्दुल कादिर जीनानी रहमतुल्लाह अलैह ने हनफियों को मुर्जिया फिरके से लिखा है, हनफियों के 12 मुर्जिया फिरके हैं, मुर्जिया के 12 फिरके हैं जिसमें से एक फिरका हनफी है, जिसे 72 गुमराह फिरकों में अब्दुल कादिर जीलानी ने लिखा है, क्या लिखा है कि हनफिया मुर्जिया के 12 फिरकों में से एक फिरका है जो गुमराह है। तो अहले सुन्नत कौन होता है, मालिकी के होते हैं, शाफई के होते हैं, हम्बली के होते हैं, उनमें 73 फिरकों के जिक्र में कहीं भी मालिकी शाफई हम्बली का आपको जिक्र नहीं मिलेगा, एक अहले सुन्नत का जिक्र मिलेगा, वही तीनों है और अहले सुन्नत ही अहले हदीस और हमें लिखा है। तो इन्होंने यहाँ एक चीज का धोखा देना चाहिए थी कि अपने आप को भी अफजल करने के लिए हदीस बनाने के लिए हनफियों को भी वो कर दिए थे, जब आप अगर अहले हदीस हो तो हमको मुनाजरा करने का आए, हम क्या अहले हदीस आपको मुनाजरा करते क्या, अगर हम सब अहले हदीस है तो मुनाजरा करते क्या, हम इसलाह करते, मुनाजरा तो आप करने आए क्योंकि आप हमारे मुखालिफ हो, तो यहाँ पर इनको चाहिए था कि ये सिर्फ इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद है शुरू में या सबके मुकल्लिद है ये लिखते हैं। सर
सबसे पहली बात आपका टाइम बहुत शुरू होगा हमने की सबसे पहली बात है आप ये बोल रहे कि भाई एनपी जो है अहले सुन्नत वल जमात से खारिज हो गया तो मुझे हमें इस्लाम से हमको खारिज कर दिया सर क्योंकि अब हमने इस्लाम से अगर खारिज है तो हमारे पीछे नमाज नहीं पढ़ सकते ना हमारे लोगों से निकाह कर सकते आप ना ही हमारे से कोई इस्लामी लेन देन कर सकते क्योंकि शरीयत में इस्लाम का मामला दीन से दीन वालों से रहता क्योंकि काफिरों से निकाह नहीं कर सकते आप और हाल ये भाई ने बड़ी सख्त जुमला का अगर गहराई में जाओ मुझे फितवा दे दिया हमको सारी चीज़ तो हम उससे नहीं बोले नहीं नहीं बोलो जाओ मैं आपको ये बोलूँगा वो जो अपनी तरफ से नहीं बोले या जो भी बोले जिनका भी जुमला बोले बात तो वही है ना शरीफ में इनका नाम है अबू अली हनफी नाम बनता और बुखारी शरीफ में और मुझे इनकी हदीस की किताब बोल रहे सही और इस पर तो इमाम भी हो गया बुखारी शरीफ की सेहत पर तो बड़ा ताजुब होता मुझे लोग तासुब में साफई से हनफी से साफई मालिक की अंबली को तो अहले सुन्नत वल जमात में करार दे रहे लेकिन हनफियों से इतनी नफरत है इतनी बोझ है आप टको की बुखारी से भी हनफियों की हदीसा निकाल के कोई को भाई बताऊंगा कई हदीसा बुखारी में जो हनफी का लफ्ज ना हो और वो मोहसिन हनफी रहे ठीक है आप और क्या बात चल रही थी हम आपको ये बात बता देते हैं देखो ये बात बता रहे बार बार कि हम लगवत में ऐसा है इस्तेलाली में हम लगवत के अतबार से मुखलिन थे सलफ था तो इतनी बहानियां बहानियां हैं सब इतने शेख इतने देंगे हम खुल्ला खुल्ले अल्फाजों में कहे या तो दीन का दाई दुआ से पाली में या तो मुस्तई दूंगा या तो मुस्तई को पालो यहाँ पर पैरवी का लफ्ज है पैरवी करेगा उसकी मुखलिस दूंगा पैरवी को यहाँ मुखलिस कहा गया कौन कह रहे मैं नहीं कह रहा हूँ शेख लिखने में तो भाई ये कहना चाह रहा बात सुनते आप लिखते हैं कि आप इमाम हनीफा के मुकल्लिद हैं आपने यहाँ दो तीन बातें एक्स्ट्रा मजीद लिख दी अहले सुन्नत और देवबंद दोनों ये इनके यहाँ कहीं नहीं है कोई नहीं बोलता कि हम इनके मुकल्लिद हैं सब सीना ठोक कर बोलते हैं कि हम इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद हैं सीना ठोक के बोलते यहाँ ये नहीं लिखे इतनी सारी बहस करें जब इनको दीन समझता ही नहीं कोई बात समझती नहीं जब उनको हैसियत नहीं समझती कि हम किसके मुकल्लिद हैं तो इतना इमाम बुखारी ने उससे हदीस ली ये किधर समझेगी हनफी फिरका कब बना हनफियत को वजूद में इनकी तारीख ही नहीं मालूम वो बोल रहे हैं कि वो रावी हदीस के थे तो हदीस के हनफी हुए अरे वो हदीस के रावी थे तो हनफी हुए ही ना हनफी उसे कहते हैं जो इमाम अबू हनीफा के फतवों पर अपना मजहब बनाए हदीस का मजहब बनाने लोग हनफी नहीं कहते अहले हदीस होता है और ये 400 साल बाद मजहब वजूद में आए हैं इनकी हिस्ट्री नहीं मालूम ये बेचारे हदीस के रावियों को हनफी बना दे रहे हैं इमाम अबू हनीफा हदीस के इमाम है ही नहीं तो किसी को हनफी बोलना ये सबसे बड़ी नादानी है हनफी तो कब बोला जाएगा जब इमाम अबू हनीफा हदीस के इमाम हो उनसे जो चीज सीखेगा अभी इमाम बुखारी से हदीस सीखेगा अल्लाह के नबी से हदीस सीखेगा तो मोहम्मद ही बोल सकते हैं ना तो बात ये थी कि वो हदीस जो कही गई है वो हनफी ना माने तो वो हनफी नहीं रहता इमाम हनीफा का क्योंकि इमाम हनीफा हदीस के इमाम थे ही नहीं और ये इनका जो फिरका बना है ये 400 साल बाद बना है नहजुल बुलागा अपने इसमें क्या नाम है शामउद्दीन ज़ैलवी रहमतुल्लाह ने अपने उसमें लिखा है कि 400 साल बाद 400 हिजरी बाद ही वजूद में वो बोलने का मुख्तसर सा मतलब है इतना लिख दें कि आप इमाम हनीफा के मुकल्लिद हैं फुरू में लिख दें ये खल्त ये जितनी बहस हुई ना इसका मसला क्या पता है ये अहले सुन्नत देवबंद अपनी तरफ से बढ़ाकर खुद ही इसको बहस को बढ़ा रहे हैं बोलने का ये बहस कर रहे हैं बहस करने का ये भाई जो चीज है हमने एक बात बोल दिया मैंने अभी से बात करता हूँ इन्होंने एक घंटे से बोलने में उनको तकलीफ हो रही क्या इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद है फुरू में लिख देना बस ये अहले सुन्नत तो देवबंद बोल के धोखा क्यों दे रहे तो इतनी सी बात इनको लिखने में इतना टाइम लग रहा है और ये मुनाजरा करेंगे अच्छा वक्त खत्म हुआ अगर मैं कहा कि भाई अगर मोदी सिंह अगर हदीस रिवायत कर रहा है तो उसको हनफी नहीं बोला जाता मैं आप लोगों को ओपन चैलेंज दे रहा हूँ बुखारी शरीफ में मैं हनफी लिखाऊंगा ना अबू अली हनफी तबक्ता इमाम बुखारी ने हनफी लिखा उनको क्या लिखा तो जब हनफी नहीं कहा जाता फिर उन्होंने हनफी लिख दिया शायद इमाम बुखारी गलती करे हजरत को मालूम नहीं सर नहीं कुछ भी खाली मुकदमा बात कर रहे हैं और कुछ भी नहीं अहले सुन्नत वल जमात को जो है
और कुछ भी नहीं है, वो जो कई हम मानते के बात को हनफी मसलक में बरेली या और दूसरे फिरके थे जो गुमराह लोगों में से थे, लेकिन ये बात नहीं कि हनफियों में पूरे के पूरे वैसे हो जाए। अहले हदीस में अहले कुरान आए जमीतुल मुस्लिमीन, क्या मैं आपको जोड़ दूँ? आप मानते हैं उनको अहले वो अहले हदीस से अहले कुरान बने जमीतुल फर्क शिया के मरे, तो क्या आप लोग जोड़ तो आप होते नहीं, वो अहले हदीस अलग है, जमीतुल मुस्लिमीन अलग है, अहले कुरान अलग है, तो आप सबको अलग अलग बोलेंगे। तो हम ये बोलते हैं कि भाई वो भी तो किसी के हनफी में मुकल्लिद नहीं रहे, वो भी तो अपने आप को अहले हदीस बोले, वो भी अपने आप को मुकल्लिद। अब आपके खुद उलमा में बात आता है अहले हदीस की एक ऐसी जमात है खुद उनके अंदर इख्तलाफ, क्या आपको क्या वो लोगों को अहले हदीस से खारिज करोगे आप? वो आपको अहले हदीस नहीं बोलते, आप उनको अहले हदीस नहीं मानते। अब आपकी अब कुरान भाई की बात लो, यूट्यूब पे मौजूद है, एक बंदा कह रहा है कि उन्हें हनफी उन्हें अहले हदीस सही नहीं तो मत इनको जो है अहले हदीस कहना गलत है बोल दिया, बात आता हूँ उन्हें चैलेंज कर रहा बराबर में उस चीज़ों में तस्करा में पहले कि भाई आप भी अहले हदीस से हम भी अहले हदीस से मुख्तलिफ हैं, पहले के जो अहले हदीस थे ये लोग रफ़ दैन का मामला नबी से दोनों भी अमल साबित और अफजल दैन अफजल का मतलब है बड़े बड़े नबी हुसैन दैन भी खुद अहले हदीस के आलिम कहते हैं कि रफ़ दैन पर बहस करना जहालत की बात है। तो आप हमसे रफ़ दैन पर बात करने चाह रहे हैं, तो हम तो रफ़ दैन करना नहीं करने पर हम तो शाफ़ी हनफी के सुख के खाई में, अफजल दैन अफजल का मसला है कोई रफ़ दैन करना। फिर भाई ने वही किया जहाँ गाड़ी थी अभी तक नहीं लिखा कि हम गुरु में माओ लिखा के मुकल्ले, फिर वही किया और फिर बोल रहे कि हम वक्त को बढ़ा रहे। भाई इतना बोलने में देखो क्या है ना कि जहाँ ये बुखारी की सनद में बोले गए इमाम अबोली इमाम हुआ रावी के नाम के आगे हनफी लिखाऊंगा है ना, तो वो रावी का जो उस्ताद है वो कौन है? वहां लिखाएंगे इमाम अलीफा का नाम? अगर वो हनफी है और इमाम अलीफा से उसने हदीस लिया है तो वो उस पर इमाम अलीफा का नाम दिखाएंगे उस रावी से ऊपर? उस सनद में इमाम अबू हनीफा का कहीं नाम देखा देंगे कि ये हदीस उस रावी ने इमाम अबू हनीफा से सुनी तो हनफी हुआ किधर से? तो पता चला कि हदीस में उस रावी का कोई उस्ताद कोई और है जो उससे ऊपर है, दरअसल सनद मालूम नहीं होती, सनद कैसे होती है निस्बत कैसे होती है इनको नहीं मालूम। लेकिन बात मुख्तसर सी ये है कि भाई आप जब शुरू में इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद हो तो आप क्यों नहीं लिख रहे हो, आप इतना वक्त क्यों ले रहे हो, उल्टी सीधी तफसीलें तावीलात क्यों पेश कर रहे हो, इतनी खलते मबस क्यों कर रहे हो कि ऐसा होता है कुछ भी मालूम नहीं ऐसा उल्टी सीधी, अगर मैं एक एक बात पर तबसरा करूँ ना तो एक तकरीर बन जाएगी पूरी। अच्छा आप खामोश रहे, अगर आपको हंसना है तो मैं आपसे अच्छा हंस सकता हूँ, मेरी हंसने की वजह से बहुत मशहूर है, मेरे को पहले दस दोस्तों ने बताए थे कि जातियत पे मत जाना, तो मेरी हंसी बड़े बड़े लोग बहुत मशहूर है नियम तोड़ रहे हैं तोड़ दिया रफ़ेदे पे बात करने के लिए बुलाया गया, यहाँ पर जिहालत की बातें करते हैं ये लोग बहस करेंगे, लोगों को देखा गया है सदर की बात नहीं मानी जाती, बिल्कुल एक
चलिए भाई हजरात हमारे साथी को कोई बोलना है आप देखो बोलो हाजरीन जैसे कि हमारे इमरान भाई ने उसूल बनाए थे कि दो जज मुकर्रर किए थे, एक उनकी तरफ से एक हमारी तरफ से, और उसूल कायदा तय हुआ था कि भाई जो जज कह देगा वो बात मानी जाएगी। अब यहाँ पर इमरान भाई के सपोर्टर, इमरान भाई के साथी, इमरान भाई के मनहज वाले अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे साथी मौजूद हैं, जिसमें ये भाई भी मौजूद है। आपका नाम क्या है? उमेर भाई। सैयद उमेर भाई भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। सैयद उमेर भाई भी बड़े कायदे सलीके से अल्हम्दुलिल्लाह बात सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन इमरान भाई ने जज की बात नहीं मानी। खैर, मैं दोनों जजों से ये मुतालबा करना चाहता हूँ। मैं दोनों जजों से ये मुतालबा करना चाहता हूँ, दोनों जज हजरात से ये मुतालबा करना चाहता हूँ कि मेरा एक आसान सा सवाल है कि ये फुरू में हनफी इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद है या नहीं, ये लिख दें कि हम नहीं है या है। और बात शुरू, इतनी सारी बात करने की जरूरत नहीं है। मेरा सवाल यह है, हम दीन के किसी भी मसले में अहले हदीस है, एक बात बोल के मैंने खत्म कर दिया, ये एक बात लिखने में एक घंटा निकाल दी, ये फुरू में इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद है या नहीं, हाँ या ना लिख दे, ये मैं इमरान भाई को देता हूँ। क्या क्या दौर में हर हाल में हक बात करेंगे हम, अजमत ए असहाब की ही।